दर्शकों, आज हम फिर से हाजिर हो गए हैं आपके सामने रोजाना की तरह नई बातों को बताने के लिए। आज की इस रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे बेहद ही खास बात, जिसे जानकर आप हैरान रह जाएंगे। जी हाँ, तो चलिए शुरुआत करते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले कीजिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाएं। नमस्कार, आप देख रहे हैं नेक्स्ट 9 स्पिरिचुअल और मैं हूं आपके साथ प्रांशी राठौर। दर्शकों, आपको बता दें कि पक्षियों को दाना डालना बेहद ही अच्छा होता है। लोग पुण्य कमाने के लिए पक्षियों को दाना डालते हैं, लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि पक्षियों को दाना डालते समय ऐसी कई बातों का ध्यान रखना चाहिए जिससे कि आपको नुकसान ना पहुंचे। जी हाँ, कहते हैं कि घर में सुख समृद्धि का वास होता है अगर पक्षियों को दाना खिलाते हैं। जी हाँ, लेकिन इसके अलावा सही करते हुए भी कुछ ना कुछ गलती हम कर ही बैठते हैं, जिसे ना चाहते हुए भी इंसान को उस उपाय का अच्छा परिणाम नहीं मिल पाता है। और ऐसे में बेहद जरूरी है कि पक्षियों को दाना डालना शुभ तो माना जाता है, लेकिन ऐसा हम कभी कभी गलत भी कर जाते हैं जिससे कि हमें नुकसान पहुंचता है। अधिकतर लोग घर की छत पर या बालकनी में चिड़ियाओं को दाना डालते हैं, और ऐसे में बहुत कम लोग जानते हैं कि दाना डालने से नुकसान भी हो सकता है। जी हाँ, दाना डालते वक्त हमें ऐसी कई सावधानियों को याद रखना चाहिए, कई बातों का ध्यान रखना चाहिए जिससे कि हमें नुकसान ना पहुंचे। बता दें कि जो लोग पक्षियों को दाना डालते हैं उन पर देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। दाना डालना बेहद ही शुभ माना जाता है, लेकिन उस समय कुछ गलतियां हो जाने से व्यक्ति को नुकसान का भी सामना करना पड़ सकता है। बता दें आपको कि जब भी आप पक्षियों को दाना डालते हैं तो वो दाना चुगने के लिए तो आ जाते हैं। ऐसे में कबूतर भी दाना चुगने के लिए आ जाते हैं और उनका भी शुभ माना जाता है। कहा जाता है कि कबूतर को बुध ग्रह माना जाता है और वो शांति के प्रतीक होते हैं। वहीं जब आप छत पर दाना डालते हैं तो छत को राहु का प्रतीक माना जाता है, और ऐसे में जब कबूतर दाना खाने छत पर आते हैं तो बुध और राहु का मेल हो जाता है। इसके अलावा पक्षियों के आसपास की जगह हमेशा ही साफ रखनी चाहिए, और यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो उस घर में रहने वाले लोगों पर भी राहु हावी हो जाता है और आपके साथ कई सारी अशुभ चीजें होने लगती हैं। इसके साथ ही हम आपको बता दें कि अगर आप पक्षियों को दाना डालते हैं तो आपको कई परेशानियों से छुटकारा मिल जाता है। बता दें आपको कि भगवान की भक्ति की कृपा पात्र बनते हैं और अच्छे स्वास्थ्य के साथ साथ हमें पुण्य भी प्राप्त होता है। वहीं यदि आपके मन में दिन भर बेचैनी रहती है तो आप ठीक से काम भी पूरा नहीं कर पाते हैं, और घर में ऐसे कई कलेश भी लगे रहते हैं जिससे कि हमारा स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता है। और ऐसे में यदि आप पक्षियों को दाना खिलाते हैं तो आप स्वस्थ भी रहेंगे और आपके घर से कलेश भी दूर रहेंगे। इसके अलावा आपको बता दें कि पक्षियों को या फिर पशुओं को दाना खिलाएं तो क्या क्या फायदे हो सकते हैं। बता दें आपको कि यदि आप चिड़िया, गिलहरी, कबूतर, तोता ऐसे कई सारे पशुओं और पक्षियों को खाना खिलाते हैं तो आपकी मानसिक शांति बनी रहेगी। वहीं यदि आप गेहूं खिलाते हैं तो सूर्य की पीड़ा दूर हो जाती है। यदि आप चावल खिलाते हैं तो मानसिक परेशानियां भी दूर हो जाती हैं। वहीं यदि आप पशुओं को ज्वार खिलाते हैं तो शुक्र ग्रह की पीड़ा भी दूर हो जाती है। वहीं यदि आप चने की दाल खिलाते हैं तो गुरु की कृपा प्राप्त हो जाती है। कुंडली में यदि राहु केतु की महादशा चल रही है तो पक्षियों को आप बाजरा खिलाएं। जी हाँ, जिससे कि आपकी स्थिति अच्छी बनी रहेगी। मछलियों को आटे की गोलियां बनाकर खिलाने से भी आपकी पुरानी संपत्ति आपको फिर से मिल जाएगी। वहीं बात की जाए चींटियों की, तो चींटियों को शक्कर, पंजीरी या फिर बेसन के लड्डू खिलाएं, जिससे कि आपको कर्ज से मुक्ति मिलेगी और साथ ही साथ आपको मानसिक शांति भी प्राप्त होगी। तो दर्शकों, ये थे कुछ ऐसे उपाय जिसके जरिए आप अपनी कई परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं। आज की इस रिपोर्ट में इतना ही। आपको ये रिपोर्ट कैसी लगी आप हमारे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। फिलहाल के लिए हम चलते हैं, अगली बार हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए देखते रहिए नेक्स्ट 9 स्पिरिचुअल से प्रांशी की रिपोर्ट।